नमस्कार दोस्तों, तो कैसे हैं आप लोग। आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं एस्कोरिल कफ सिरप के बारे में। दोस्तों, इसे ग्लेनमार्क कंपनी द्वारा बनाया जाता है। इसके कंपोजिशन की बात करें तो इसमें लियोसाल्ब्यूटामॉल होता है, अम्ब्रोक्सोल होता है और गुआफेंसिन होता है। दोस्तों, इसके कॉस्ट के बारे में बात करें तो ये आपको 150 रुपीज़ का 100 ml का मिल जाएगा। दोस्तों, आपको खांसी हो रही है, आपको बलगम वाली खांसी हो रही है, तो आप इसका इस्तेमाल कर सकते हो। दोस्तों, आपके छाती में कफ जमा है तो आप इसे यूज़ करें। दोस्तों, बहुत ही अच्छा रिजल्ट है इसके। इसके डोज के बारे में बात करें तो इसे आप 10 ml सुबह शाम खाना खाने के बाद ले सकते हो।